जापान में सुनामी अलर्ट दी गई है और जापान को हाई अलर्ट में रखा गया है। क्या आपको पता है ये क्यों किया गया है? ऐसा इसलिए किया गया है क्योंकि जापान में 6.7 हाई मैग्नीट्यूड का अर्थक्वेक इवाटे कोस्ट से टकराया है, जिससे कि जापान को हाई अलर्ट में रखा गया है कि वहां सुनामी भी आ सकती है। इस अर्थक्वेक का इफेक्ट इवाटे कोस्ट के 10 किलोमीटर तक देखा गया है। हालांकि अभी कोई मेजर इंजरी रिपोर्ट नहीं की गई है, लेकिन हम लोगों को जापान के लोगों के लिए प्रे करना चाहिए।